سبحان اللہ سبحان اللہ منظور حسین وارسی اینڈ برادرز بہت بہت شکریہ سبحان اللہ آ جائے نتاشا آڈینس کی طرف یاد دلاتے رہیں کہ یہ ہم دو سوال پوچھیں گے آپ لوگوں سے گزارش یہی ہے کہ جو بھی اس کا سوال جانتا ہے پلیز ہاتھ کھڑا کر دیں بولنا جو بھی ہاتھ پہلے کھڑا کرے گا اس سے سوال پوچھا جائے گا اور یاد رکھیں یہ ہمارے عمرہ کے سوال ہیں تو دل تھام کر بیٹھیے ریڈی ریڈی پھر یہ مت کہیے گا کہ ہم تیار نہیں تھے امید یہی ہوگی سب نے بڑے اطمینان سے افطار کی ہے نماز پڑھ لی ہوگی اور اب آپ دل تھام کے بیٹھے اور یہ عمرہ کا ٹکٹ دینے کے لیے ہم لوگوں نے کوئی مشکل سوالات نہیں رکھے بہت آسان سوالات ہیں تاکہ آپ لوگوں میں سے دو وہ خوش نصیب جو عمرہ کرنے کی سعادت حاصل کرنے والے ہیں دیکھتے ہیں وہ کون خوش نصیب ہے جس کا بلاوا آیا ہے تو پہلا سوال آپ کیجیے پہلا سوال آپ بالکل میں کرتی ہوں جی ہاتھ اٹھائیے گا بولے گا کوئی نہیں سوال ہے خلیل اللہ پہلے سوال تو سن لیں پہلے جی خلیل اللہ کس پیغمبر کا لقب ہے جی شاید ان بہن نے یا ان بھائی نے یہ جو ہاں گرین شرٹ والے بھائی ہیں انہوں نے پہلے ہاتھ اٹھایا ہے بالکل ٹھیک جواب بالکل ٹھیک بہت بہت مبارک ہو بھائی جان آ جائیں آپ تشریف لے آئیے یہاں پہ بہت بہت مبارک ہو اگلا سوال جی چلیں جی آخری سوال ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس چیز پر بیٹھ کر معراج کا سفر کیا تھا جی بہن آپ آ جائیں بہت بہت مبارک ہو آ جائے آ جائے آ جائے آپ دونوں کو ملے ہیں بہت بہت مبارک ہو مبارک ہو آپ کو بہت یہ دیکھ لیں عمرہ ان زیارت گروپ سے عمرہ کی ٹکٹ آ جائے بہت بہت رمضان ٹرانسمیشن میں اور میں بتاتی چلوں کہ ہمارے اس خوبصورت ٹرانسمیشن کے لیے اشتراک کیا ہے ہمارے ساتھ کوکا کولا اور سرف ایکسل نے اور سرف ایکسل کا وہ ہو گیا ہے سیلیبریٹی لاؤنج کا اور آپ کے فیوریٹ ایکٹرز کو ہم لوگ بلاتے ہیں روزانہ اور تھوڑی سی چٹ چیٹ ہوتی ہے تھوڑی گیمز بھی ہوتی ہیں روزہ بہت مشکل ہے اس رمضان کا کیونکہ بہت گرمی ہے ٹف بھی ہے سب کے چہل لیکن ہم کوشش کرتے ہیں کہ افطاری کے بعد تھوڑا سا ذرا ہلا گلا ہو جائے تاکہ آپ لوگ بھی فریش ہو جائیں ہم لوگ بھی فریش ہو جائیں لیکن اس سے پہلے تھوڑا ذرا مددگار ایک بہت ہی اہم اناؤنسمنٹ اس سے پہلے السلام علیکم خواتین و حضرات ناظرین و حاضرین اتنا یاد دلاتے جائیں کہ رمضان کا مہینہ نیکیوں کا مہینہ ہے رمضان کا مہینہ ہے ہی خیال کا احساس کا اور اس رمضان آپ بن سکتے ہیں مددگار ان سب کے جن کو ضرورت ہے ہماری جی ہاں مددگار ایک ایسی ایپلیکیشن ہے جس کے ذریعے ہم اور آپ ڈھونڈ سکتے ہیں ان کو جنہیں ہماری ضرورت ہے بالکل آپ ایک اگر آپ کے پاس کوئی ہے جسے تلاش کی ضرورت جسے مدد کی ضرورت ہے صرف مددگار کی جو ایپ ہے نتاشا وہ اپنے موبائل فون پر ڈاؤن لوڈ کیجئے اور اپنے بجٹ کے حساب سے آپ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کس کی کتنی مدد کرنی چاہیے مددگار ایک ذریعہ ہے نیکی کمانے کا ہے وہی لوگ جہاں میں اچھے آتے ہیں جو کام بالکل اور اگر آپ ضرورت مند ہیں تو جا سکتے ہیں مددگار کی ویب سائٹ پر www.madadgar.org پر جہاں آپ رجسٹر کر سکتے ہیں اپنے آپ کو ایز اے نیڈی پرسن وہاں آپ اپنے وٹنسز کی ای میل اور این آئی سی نمبر ڈالیں اپنی ضرورت مینشن کیجیے اور پھر وہاں سے آپ کو ملیں گے ایسے ڈونرز جو بنیں گے آپ کے مددگار اگر آپ ڈونیٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے آپ کو ویب سائٹ پر رجسٹر کیجیے ڈھونڈیں اور سلیکٹ کیجیے ضرورت مند اور مستحق لوگ اور کیجئے ڈونیٹ اس رمضان ہم سب بنیں گے مددگار کسی کی خوشیوں کا باعث www.madadgar.org/download/for-blessing جی تو ہمارے آج مہمان کون ہیں نتاشا بہت ہی میں ایکسائٹمنٹ کا آج شکار ہوئی ہوئی ہوں کیونکہ یہ دونوں جو میاں بیوی ہیں ہمارے سیلیبریٹی کپل یہ شوبس کا آج کل تو نہیں خیر کافی سالوں سے ہسبینڈ تو کافی سالوں سے کام کر رہے ہیں ٹھیک ہے اور لیکن میں یہ نہیں کہوں گی میں بچپن سے دیکھ رہی ہوں ٹھیک ہے اور ماشاء اللہ جانی مانی ہستیاں ہیں شوبس سے ریلیٹڈ ہیں ٹی وی اسکرینس پہ آپ لوگ ان کو بہت دفعہ دیکھ چکے ہیں لیکن مزے کی بات علی ان دونوں کی یہ ہے کہ انرجی لیول جو ہے نا دونوں کا وہ یہاں لگا ہوتا ہے ہمارا آپس میں بھی ڈنر ونر اور چیٹ چیٹ چلتی رہتی ہے لیکن آپ لوگوں سے ملوانا بہت ضروری ہے تو میں چاہوں گی بھرپور تالیوں میں پلیز ویلکم صدف عمیر اینڈ عمیر لغاری
Assalamualaikum. रमजान मुबारक है. रमजान मुबारक आपको भाईजान. माशाल्लाह जबरदस्त लग रहे हैं. थैंक यू सो मच. माशाल्लाह अस्सलामुअलैकुम. वालेकुम रमजान मुबारक. अच्छा मैं तो अपनी दोस्त के पास बैठूंगी. मैं वहीं से लौटती हुई आ रही थी. तुम यहीं बैठो. हाँ, क्योंकि हमें ये बताया गया कि आपने उधर उधर बैठना है ना. अच्छा. तो मैंने कहा नहीं मैं तो यहीं बैठूंगी. मैं अपनी दोस्त के साथ ही बैठूंगी. ये बताएं कि आप लोग दोनों माशाल्लाह रमजान के महीने में रौनक ही रौनक है. ये राज किस कहां से आया है? कैसे इतने फिट हो गए? साफ दिल का राज है. दिल को साफ रखिए, ख्यालात को साफ रखिए, दिमाग को साफ रखिए, आपके चेहरे पे रोशनी और नूर आता रहेगा. बेशक बेशक, इसमें कोई शक नहीं. और फेक बनने की जरूरत नहीं. और फेक बनने की जरूरत कभी भी नहीं. आप लोगों के बीच लगता है कि शोहर और अहलिया का रिश्ता तो है, लेकिन साथ साथ दोस्ती भी बहुत ज्यादा लग रही है. एक्चुअली दोस्ती पहले है और मियां बीवी बाद में. अच्छा. कि मुझे लगता है जब आप मियां बीवी बन जाते हैं तो वो ऑब्लिगेशंस और कॉम्प्रोमाइजेस, तो आई डोंट थिंक सो कि शादी के रिश्ते में ऑब्लिगेशंस और कॉम्प्रोमाइजेस होने चाहिए. हाँ. और तो अगर आपका पार्टनर आपका सबसे बेस्ट फ्रेंड है तो फिर क्या कहना है? फिर तो क्या ही आपकी जिंदगी इट्स लाइक जन्नत. बिल्कुल. हाँ. जैसे हम कहते हैं कि हमने जिंदगी में एक दिन भी काम नहीं किया क्योंकि हमारा काम ही हमारा जुनून है. जुनून है. हम काम पर कभी गए नहीं जी, रोज तफरी करने जाते हैं. एग्जैक्टली ऐसे ही. अल्लाह की रहमत है. ऐसे ही है. वैसे बाहर बैठे हुए लोग यही सोचते हैं कि हम जो जाते हैं वह मजाक मस्ती और तफरी करने जाते बिल्कुल, हैं. बिल्कुल बिल्कुल. लेकिन अगर असल में लोगों को बताया जाए कि हम जाकर किस कदर लाइट्स में और इस वक्त भी और किस सेंट्रली एसी चल रहा है लेकिन किस कदर लाइट्स की शिद्दत है यहाँ पे भी अगर बताया जाए तो कहें कि हाँ यार नहीं, इतनी लाइट में और इतनी गर्मी में खड़ा नहीं. ये भी पूछते हैं कि अच्छा ठीक है एक्टिंग तो आप करते हैं लेकिन एक्चुअली काम क्या है? काम क्या करते हैं? क्या मतलब है आपका? बहुत खूब कहा आपने, बहुत खूब कहा. नहीं ये प्रॉब्लम्स भी हैं. अब वो रिश्ता आया ना लड़के के लिए ना, तो उन्होंने पूछा अच्छा मुंडा करदा की है, लड़का करता क्या है? तो उन्होंने कहा कि जी वो एक्टर है. नहीं हम पूछ रहे काम क्या करता है. बाहर जो है ना वो 6 बजे के बाद चने बेचता है. कारोबार ये है. मुझे ये बताएं कि ये जो आप दोनों ये शादी से पहले की बात थी या शादी के बाद ये कंपैटिबिलिटी? शादी से पहले तो थी ऑब्वियसली, थोड़ी बहुत हमारे में, बहुत ज्यादा तो नहीं लेकिन थी. लेकिन शादी के बाद कूट कूट के सदमे में कंपैटिबिलिटी भर दी है. ये जब आप लोग मुझे मिलने के लिए आएंगे ना हम फिर बैठ के इस पे बात करेंगे. तो फिर चले ये भी जान लेते हैं क्योंकि मैं पूरे दावे से कह सकता हूँ कि हमारे नाजरीन हाजरीन जो स्टूडियो में है, खासतौर पर मैं जानना चाहता हूँ कि ये शादी किसकी पसंद थी? हाँ, ये शादी दोनों की पसंद थी. तो ये इत्तेफाक फिर हुआ कैसे? पर उमेर की पसंद शायद ज्यादा थी. ज्यादा थी. अच्छा. हाँ. मैं झूठ क्यों बोलूं भाई, वही बात आ गई भाई. सच्ची बात है. ऐसा ही है, ऐसा ही है. तालियां भाई इस बात पे. ऐसा ही है, इंसान शादी से पहले अंधा होता है फिर आंखें आ जाती और उसके बाद जब आंखें आ जाती है ना तो बीवी नोच के फेंक देती है. फेंक देती. हाँ। तो ये और कोई रास्ता नहीं रहता वापस जाने का. नो नो नो. तो ये शादी के पहले आप एक दूसरे को कितना जानते? उसने ये कर दिया, उसने ये लाइन मारी, उसने ये प्रपोज किया, ये सारी बातें उमेर को पता थी. एंड ऑल ऑफ अ सडन एक दिन हुआ कि वुड यू मैरी मी? मैंने कहा एक्सक्यूज मी, जरा हाथ हाथ हटा के बात करो, मुझे कोई अफेयर नहीं करना. मैंने कहा जो करना है अब्बा के पास आओ और बात करो. तो बस अच्छा ठीक है. यानी कि ये रजामंदी तो आ गई ना यहाँ से. उसके बाद अब अच्छा दोस्त है ना भाई, मुलाकात भी होती थी, सब फ्रेंड्स की गैदरिंग में मुलाकात होती थी. तो जैसे ये बात मैंने की है उसके बाद से मुलाकातें कम हो गई, मुश्किल हो गई. कहती है ठीक है आपने अगर मिलना ही है आया बस बात करें फिर बात करते हैं. मैंने कहा है सदव हेलो. कहती हाँ नहीं आ जाए ठीक है, वरना तो वैसे मुलाकात हो रही है गैदरिंग्स में. मैंने कहा अच्छा ठीक है. तो 3-4 दिन 5 दिन हफ्ता सीधा सीधा बोले ना कि डेट मारने की इजाजत नहीं मिली. नहीं, नहीं। तो हफ्ता 10 दिन ऐसे गुजर गए. तो एक दिन फोन पे घर पे मैं लेटा हुआ था तो सदब से बात हो रही थी फोन पे. तो कहती है आप में ना हिम्मत, अपनी मम्मी को बताएंगे ना मेरे घर वालों से बात करेंगे, आप में हिम्मत नहीं है. मैंने कहा ये क्या बात की इसने? मैंने कहा अच्छा क्या बात की? ये क्या बात की? मैंने उसी वक्त जींस टी शर्ट में लेटा हुआ था, वैसे ही मैंने स्लीपर्स पहने. मैंने कहा खोलो दरवाजा.
इसी ने दरवाजा खोला तो मैं सामने खड़ा हूँ, इसको बुरी हालत में। मुझे एक चीज बताएं कि कभी आपने लिखने का सोचा है, क्योंकि ये तो एक जबरदस्त प्लॉट हो सकता है, जबरदस्त रोमांटिक स्टोरी बन रही है। लेकिन वो पहला और आखिरी डेयर था जो मैंने उमेर को दिया, क्योंकि उमेर कुछ भी कर सकते हैं। वाह वाह वाह। मैं जाके ड्राइंग रूम में बैठ गया, इसके अब्बू आए। अब वो बेचारे परेशान कि ये क्या हो गया, अचानक से क्यों मिलने आ गए। वैसे तो मुलाकात हुई थी अंकल से मेरी पहले भी, लेकिन अब ये जो आप बेधड़क गए तो फिर बात की तरफ। तो उन्होंने कहा, उन्होंने कहा ये क्या चक्कर है। खैर बैठे, मैंने कहा जी ऐसे ही बैठे मेरे पास सामने। उनका पहला सवाल था, व्हाट आर योर इंटेंशंस, जो हर एक वालिद साहब का होना चाहिए। मेरा क्लियर, मैंने कहा बेटी से आपकी शादी करनी है, वो मुझे पसंद है, मैं उससे मोहब्बत करता हूँ, तो रिश्ता लेने आया हूँ। कहते हैं अच्छा ऐसे आते हैं रिश्ता लेने। मैंने कहा ऐसे ही आता हूँ मैं, तो बाद में लाऊंगा अम्मा बेटा, पहले तो बात करो। क्या ये कहा होगा ना कि ऐसी बात करने के लिए। अच्छा उससे पहले क्या केस हुआ था कि मेरे घर पे किसी लड़की की हिम्मत नहीं होती थी कभी भी कॉल करने की, और अम्मी फोन उठा लें लैंडलाइन होती थी कि बोल सके कि उमेर से बात करवा दे। सदफ ने पहली दफा कॉल की मेरे घर पे लैंडलाइन में, अम्मी ने उठाया तो सब कहती अस्सलाम वालेकुम आंटी कैसी हैं आप, मैं उमेर की फ्रेंड बात कर रही हूँ, सदफ उमेर से बात करा दे। अच्छा अब अम्मी आगे से बनना तो डम कॉल्स आती थी या बात ही नहीं करता था। दिल में चोर नहीं था ना, दिल साफ था। ये चीज़ अम्मी ने मुझे आवाज दी, मैंने कहा अम्मी ने फोन उठा लिया, शिट। और मैं ऊपर स्टेयर्स पे खड़ा सुन रहा हूँ, अम्मी ने कहा उमेर तुम्हारा फोन है किसी का। मैं स्पीड में नीचे आया, अम्मी ने ट्रेडल हाथ में पकड़ाते हुए मुझे पता क्या कहा, ये लो फंस गए तुम। अम्मी ने पहले फोन कॉल पे बोला था कि तुम फंस गए, फंस गए और बच्चा फंस गया मेरा बेचारा, ऐसे ही हुआ। और माशाल्लाह विद इन 3 months 4 months हमारी शादी हो गई। नहीं अमूमन, लेकिन जब आप अच्छे दोस्त होते तो एक दूसरे के घर में आना जाना होता है, तो जाहिर सी बात है कि वालिदैन से वाकफियत तो हो ही जाती है। नहीं लेकिन वो बता तो रहा है कि वो हमारे घर में नहीं आई थी। नहीं। मैं सदफ के घर गया था। अच्छा। लेकिन सदफ आपकी तरफ नहीं आई थी। एग्जैक्टली, तो अम्मी ने नहीं देखा हुआ था सदफ। अच्छा अच्छा अच्छा। नहीं लेकिन कभी कभी बात करते हैं ना कि इस गैदरिंग में गए थे। एग्जैक्टली, वो तो सारी चीजें सदफ के नाम से तो वाकिफ थी। सदफ के नाम से वाकिफ थी, लेकिन उन्हें उस वक्त फोन पे नहीं पता था कि ये वो सदफ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा ससुराल में अंडरस्टैंडिंग सबसे ज्यादा किसकी है, आप मेरे ससुराल में आपकी ज्यादा है या तुम्हारे ससुराल में ज्यादा है तुम्हारी? मेरे ससुराल में मेरी अंडरस्टैंडिंग ज्यादा है। अच्छा। हाँ मेरी बात सुनी जाती है और मशवरा लिया जाता है, लेकिन उमेर जब, क्योंकि तुम समझदार हो ना। जी जी। समझदार लोगों से मशवरे तुम अपनी फ्रेंड की साइड तो लोगी ना। यार कितना मजा आ रहा है। तो लेकिन ये कि कुछ मामलात ऐसे होते हैं मर्द का फैसला या मर्द का समझाना ज्यादा जरूरी होता है, तो वहाँ उमेर फिर स्टैंड करते हैं। लेकिन हमारे घर में ऑपोजिट है, वहाँ मेरी नहीं सुनी जाती हूँ, कहती तुम मेरी माँ कहती है तुम मेरी बहू, वो मेरा बेटा है। क्योंकि मैं थोड़ी हाइपर हूँ, थोड़ी जल्दी गुस्से में आ जाती हूँ, तो मैं कहती यार मम्मी समझ जाए ना बस बात, अब आप मुझे बचपन से जानती तो बात समझ जाए बस। देखो सदफ ये तरीका नहीं होता, एक्सप्लेन करना होता है, काउंसलिंग की जरूरत होती है, आराम से बात किया करो। तो वो शायद इसलिए दोनों तरफ ऑपोजिट है ये चीज। शादी का बताए, शादी कितनी धूमधाम से हुई थी आप लोगों की? काफ़ी धूमधाम से तो नहीं हो पाई थी, नहीं हो पाई थी, क्योंकि हमारे जब निकाह हुआ था उसके मेरे ख्याल में विद इन 15 डेज इसके चाचा का इंतकाल हो गया था। तो जन्नत नसीब। बस वो ड्यूरेशन हमारा, वो रुखसती का ड्यूरेशन था कि हमने करनी थी, फिर हमने फौरन जो है वो सादगी से मेहंदी वगैरह कुछ नहीं कर सके थे, कुछ भी नहीं हुआ था, बस एक सादगी से रुखसती की थी हमने, तो एक छोटा माइयों किया, छोटा सा माइयों सदफ ने अपने उधर कर लिया था। अच्छा। तो मैं तो बस ये सिलसिला हुआ था, अदरवाइज नहीं सकते। और मैं आपको याद है कि रुखसती पे सदफ कितनी रोई थी? अच्छा सदफ तो रोई रोई थी, उसके बाद सदफ के अब्बू के एक बचपन के दोस्त हैं तो अभी भी उनकी कॉल है, तो मैं उनसे मिला। पक्के बलोच गबोल फैमिली के ऑब्वियसली, तो मेरे कान में आके कहते हैं ये मेरी बेटी है, और तुझे पता है ना मैं गबोल हूँ, मैं पीछे हुआ यूं करके पीछे हुआ, मैंने कहा आपको पता है ना मैं लगा रही हूँ। कहते हैं मेरी बेटी का ख्याल रखना मैं गोली मार दूंगा मैं तुझे। वो भी रो रहे हैं, इसके अब्बू भी रो रहे हैं, सब रो रहे हैं, लेकिन वो बात समझते ही नहीं है कि पहले तो बेटी ही गोली मार देगी, बाद में उनके जाने बारी आएगी किसी की, उनकी तो बारी बहुत बाद में आएगी, बहुत बाद में आएगी। मेरी दोस्त चीती है। हाँ हाँ, इसमें कोई चीता नहीं है, चीती है, इसमें कोई शक नहीं है, कोई शक नहीं है। तो फिर ये बताएं कि शादी के बाद सबसे पहला गिफ्ट क्या रिसीव किया? हाँ
शादी के बाद पहला गिफ्ट आई थिंक इट वॉज अ मोबाइल फोन. नया नवेला मॉडल, नई नवेली. हाँ, वो इसका रीजन ये कि उमेर अपना एक ले करने दुबई जा रहे थे और वो बहुत लॉन्ग था, 6-7 महीने रहने थे. तो ही सेड कि यार क्लियर फोन पे एक अच्छी बात हो जाएगी, तो वो मोबाइल फोन. अच्छा अच्छा, उस जमाने में शादी हो चुकी भी थी तुम दोनों की? जी हेलो, उस जमाने में ये दुबई वाले प्ले से मुझे समझ में आया. 2005 समझ गई तुम वो प्ले. और आपने वो मोबाइल फोन अभी तक रखा है यादगार? नहीं, वो मेरा मोबाइल फोन खा गई, चोरी हो गया. और पैसे डाल के नया सेट ले लिया है. उसी में पैसे डाल डाल के सेट्स लेती गई हूँ. ये होता रहा है. अच्छा, उसके बाद मैंने वाहिद मोबाइल फोन सदफ को गिफ्ट किया, वो जो पहला किया था. उसके बाद जितने मोबाइल फोन्स मेरे पास आए वो सब सदफ ने मुझे गिफ्ट किए. अच्छा, कितनी अच्छी बात. क्योंकि उमेर इज लाइक लीस्ट कंसर्न विद मोबाइल ना, कोई सिवाय मोबाइल को छोड़ के और सारे गैजेट्स होंगे. हाँ. लेकिन मोबाइल को उमेर को होता है कि यार गुम जाएगा. मैं कहती नहीं, अच्छा लेटेस्ट मॉडल रखें, ये रखें, फला रखें, पता नहीं क्यों. तो सदफ के पास से गिफ्ट आ रहे होते हैं मेरे मोबाइल से. मैंने कहा ये अच्छा हो गया, पहले गाड़ी वाड़ी दे देता तो शायद अब नई गाड़ियां आ रही होती सदफ की तरफ से. अच्छा, आप लोगों को पता है आप लोगों के साथ हम गेम्स भी खेलने वाले हैं. जी, कल मैं पेज पे गई, मैंने कहा देखूं तो करते तो क्या होता, क्या होता, होता क्या है, थोड़ी सी प्रिपरेशन करके. कल वाले सीनियर्स तो बच गए. हाँ, सीनियर्स तो बच गए, अब हमारा क्या होगा. इसलिए किसी भूल में मत रहना. हम ले रहे हैं यहाँ पे एक छोटा सा ब्रेक, हमारे साथ ही रहिएगा, कहीं मत जाइएगा, क्योंकि इन दोनों के साथ जो मजे की गेम्स होने वाली है आप लोग बहुत हंसेंगे. हम लोग तो हंसते ही हैं रोज, और ये दोनों आ गए हैं तो वैसे ही हंसी बहुत निकल रही है. तो हमारे साथ रहिए. लेकिन मैं जाने से पहले बताते चलूं कि हमारी इस ट्रांसमिशन में इश्तराक किया है कोका कोला और टेक अ शॉर्ट ब्रेक हियर, प्लीज स्टे विद अस.